أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خيركم أحسنكم قضاء متفق عليه. محترم حضرات اور خواتین اسلام، خیر الناس کا جو سلسلہ چل رہا ہے اسی سلسلے کی ایک اور کڑی آج آپ کے سامنے میں پیش کرنے جا رہا ہوں. ہم بات کر رہے ہیں ان خوش قسمت لوگوں کی، خوش نصیب لوگوں کی، جنہیں نبی علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک سے سماج کے سب سے بہتر لوگ ہونے کا تمغہ عطا فرمایا، اعزاز عطا فرمایا، لقب عطا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے بارے میں کہا کہ یہ لوگ سب سے اچھے لوگ ہیں، ایسے لوگوں کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں. ایسے ہی لوگوں کی فہرست میں سے ایک خاص قسم کے لوگ ہیں جن کا تذکرہ آج میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں. میں نے اس مسئلے کی وضاحت کے لیے، ان کے تذکرے کے لیے صحیح بخاری و مسلم وغیرہ کی روایت کردہ وہ حدیث آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی ہے جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر لوگ وہ لوگ ہیں جو ادائیگی میں سب سے زیادہ اچھے ہوں، جن کے ادا کرنے کا طریقہ سب سے اچھا ہو. اس حدیث میں نبی علیہ السلام نے جس ادائیگی کی بات کی ہے وہ ہے قرض کی ادائیگی یا قرض واپس لوٹانا. دیکھیے یہ بات یاد رکھیے کہ قرض سماج کی ایک ضرورت ہے. مال اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو سب کو برابر نہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے کسی کو زیادہ کیا دیا، زیادہ کا مطلب ان کی ضرورت سے زیادہ دیا ہے، اور کسی کو اللہ تعالیٰ نے ان کی ضرورت سے کم دیا ہے. یہ کمی اور زیادتی کہ کسی کو اللہ نے زیادہ دیا ہے ان کی ضرورت سے، کسی کو ان کی ضرورت سے کم دیا ہے، اس کے پیچھے اس پوری کائنات کے نظام کو چلانے کی عظیم حکمت ہے. اللہ نے فرمایا لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا، کہ بعض ایک دوسرے کے ماتحت بن کر کام کر سکے. اب اس حکمت کے دوران ایک صورتحال یہ بھی پیش آتی ہے کہ کبھی کبھار انسان چاہتا ہے کہ آپ کی ضرورت سے بڑھ کر جو مال آپ کے پاس استعمال کے بغیر رکھا ہے، کیا وہ رکھے رہنے سے بہتر یہ ہے کہ وہ مال آپ کسی دوسرے کو مجھے دے دیں، میں اس سے فائدہ اٹھا لوں گا، پھر آپ کا مال جوں کا توں آپ کو واپس دے دوں گا. اس کو قرض کہتے ہیں، اور قرض ہر سماج کی ضرورت ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ وہ قرض ہے جو سود سے پاک ہے. اصل مدعا یہ ہے کہ سود اور قرض ایک دوسرے کے دشمن ہیں. جہاں سود آئے گا وہاں قرض، جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کا ایک عمل ہے، جو لوگوں کی مدد کا جذبہ ہے، یہ ختم ہو جائے گا. اور جہاں سود کو مٹانا ہو وہاں قرض کو رواج دینا ضروری ہوگا. اسلامی شریعت نے اسی لیے دیکھیں آپ تو سود کو حرام قرار دیا، تو قرض دینے کو بہت بڑے ثواب کا کام قرار دیا. نبی علیہ السلام کی حدیث کے مطابق تو قرض دینے والا آدمی اگر 1000 روپیہ قرض دیتا ہے، 10 دن کے لیے دیا ہے، تو روزانہ 1000 روپیہ قرضہ دینے کا ثواب لکھا جاتا ہے، حالانکہ 10 دن بعد اس کا
1000 रुपया वापस आ जाता है लेकिन 10000 रुपये का सवाब लिखवा कर आता है। और अगर मुद्दत खत्म हो गई लेकिन आदमी फिर भी मजबूरी देखकर मुद्दत को बढ़ा देता है जरूरतमंद की मुद्दत को देखकर, तो वहां से सवाब दुगना हो जाता है, रोजाना गोया 2000 रुपये का सवाब उसे मिलने लगता है। इस्लाम ने सूद को हराम करार दिया लेकिन कर्ज को इस्लामी शरीयत ने सवाब का काम करार बताया, इसलिए कि कर्ज समाज की जरूरत। जब समाज में यह तफरीक बुनियादी है अल्लाह ने रखी है कि किसी को उसकी जरूरत से ज्यादा माल दिया है, किसी को उसकी जरूरत से कम दिया है, तो फिर यहां कर्ज इस कमी को पूरी करने और उसके नतीजे में समाज के लोगों को आपस में एक दूसरे से जोड़ने का जरिया बनता है। इस्लामी शरीयत की नजर में कर्ज की अहमियत और उसकी इफादियत पर गुफ्तगू लंबी होगी, मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता, लेकिन मैं दरअसल आपके सामने यह बताना चाहता हूं कि कर्ज को वक्त पर अदा करने वाले लोग अच्छे क्यों हैं, क्यों कर्ज को बेहतर तरीके से अदा करने वाले लोग अच्छे हैं, यह हमें समझना पड़ेगा। और अगर वो समझना है तो हमें समझना पड़ेगा कि अगर कर्ज देने वाले को सही वक्त पर सही ढंग से कर्ज वापस मिलेगा, वो अगली बार दूसरे जरूरतमंद को भी देगा, तीसरी बार तीसरे को देगा, चौथी बार चौथे आदमी को भी कर्जा देगा, बल्कि उसी आदमी को दोबारा भी देगा। लेकिन अगर कर्ज देने वाले को उसका कर्जा सही तरीके से वापस नहीं मिला, वक्त पर नहीं मिला, पूरा नहीं मिला, आराम से नहीं मिला, तो वह आदमी दूसरे को भी कर्ज नहीं देगा, तीसरे को भी नहीं देगा, बल्कि खुद उसी आदमी को दोबारा कर्जा नहीं देगा। इस्लामी शरीयत की नजर में कर्ज की अदायगी इंतहाई हसास मामला है और बदकिस्मती से हमारा समाज इस मामले में इंतहा दर्जे तक बिगड़ा हुआ है। मुझे माफ कीजिए, इस हद तक बिगड़ा हुआ है कि आज सूदी कर्जा लोग जो है आगे बढ़ के अदा कर देते हैं, लेकिन जो आदमी सवाब की नीयत से गैर सूदी कर्जा दे उसका पैसा डूब ही जाता है। आज तो सूरत हाल यह है कि कर्ज देने का मतलब कर्जा दो और भूल जाओ। आज पैसा देने का मतलब यह है कि कर्जा दो तो अपने आप के लिए मुसीबत मोल लो कि उसका फोन बजाना है आपको, उसके पीछे पड़ना है आपको, उसके दरवाजे पे दस्तक देना है आपको, अपनी चप्पल घिसनी है उसके पीछे घूमते हुए। यह हमारे समाज की सच्चाई है। इस्लाम कहता है ये अच्छे लोग नहीं, अच्छे लोग वो हैं जो कर्ज लेने के बाद सही वक्त पर अदा करते हैं। हाजिन गिरामी, ये बात याद रखो, कर्ज किसी भी समाज की जो माली जरूरतें होती, मालियात का जो मामला होता है, उसमें बड़ी ही अहम तालीम है जो इस्लाम ने हमारे और आपके लिए जायज करार दी है, गैर सूदी कर्जा, बगैर सूद के कर्ज लेना देना। लेकिन मसला यह है कि आज हमारे समाज में कर्जा देने वाले बहुत कम हो गए या नहीं रह गए। क्यों नहीं रह गए? कसूर कर्जा देने वालों का नहीं, माफ कीजिए आप, और कर्ज देने वालों का कसूर नहीं, सरासर कर्ज लेने वालों का यह कसूर है। आज आप अपने नफ्स पे, अपने गिरेबान में झांक कर देखें, हम में से सब ने कभी ना कभी किसी ना किसी से कोई ना कोई चीज कर्ज ली होगी ना। क्या कभी ऐसा हुआ है कि वक्त से पहले हमने आगे बढ़कर उससे कहा है कि लीजिए आपका कर्जा मैं वापस लौटा रहा हूं? कि हम में से कुछ लोग ऐसे हैं वक्त होने के साथ सामने वाले को मुतालबा करने की जरूरत ना हो उससे पहले हम पैसा लेकर हाजिर हो जाए, कर्ज लेकर हाजिर हो जाए, कहें वापस लौटा रहे हैं? या कम से कम अगर हमारी अपनी मजबूरी आ गई, हम अदा नहीं कर रहे, वक्त से पहले हम खुद आगे बढ़कर कहें मैं अदा नहीं कर पा रहा हूं, ऐसे लोग हैं हमारे समाज में? आज तो सूरत हाल यह है कि कर्ज लेने तक भीगी बिल्ली बने रहते हैं और कर्ज जब अदा करने का वक्त आता है शेर बन जाते हैं। ये हमारे समाज की सच्चाई, ये अच्छे लोग नहीं, ये समाज के बुरे लोग हैं, समाज के नाम पर कलंक हैं ऐसे लोग। इसलिए कि इस्लाम ने कर्ज को मशरू करार देकर जिस कदर बड़े खैर को इस्लाम ने फैलाना चाहा, ये लोग सारे खैर को खत्म कर देने वाले लोग हैं। कर्जा लेना आज बहुत आसान है लोगों के लिए। याद रखो मेरे भाइयों, कर्ज के सिलसिले में ये ज़ाबिता हमेशा याद रखना, जो अदा कर सकते हो उतना ही कर्जा लो और जितनी मुद्दत में अदा कर सकते हो उतनी ही मुद्दत का वक्त लो। उससे आगे बढ़कर अगर नहीं हो सकता कर्जा न लो, चाहे तुम डूब जाओ, तुम्हारा कारोबार डूब जाए, लेकिन कर्जा लेके समाज के अंदर ऐसी गलत मिसाल न बनो कि लोग कर्जा लेने के बाद लोग परेशान हो कि कर्ज मेरा वापस कहां से मिलेगा।
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का नमूना देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीम हमको सिखाई है। वो लोग समाज के सबसे अच्छे लोग हैं जो कर्ज को अच्छे तरीके से अदा करते हैं। खैरुकुम अहसनुकुम क़ज़ा, जो बेहतर तरीके से अदा करते हैं। हाज़रीन गिरामी, हम और आपके सामने जब हम खैरुन नास का तज़किरा कर रहे हैं, सबसे अच्छे लोगों का तज़किरा कर रहे हैं, तो हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि इस मामले में अपने आप को सबसे अच्छा बनाएं। आप यकीन करें, अगर हम सिर्फ कर्ज को सही तरीके से अदा करने वाले बन जाएंगे, हमारी माली मुश्किलात कम हो जाएंगी। कैसे? हम सही वक्त पे कर्जा अदा करेंगे, और समाज के अक्सर लोग सही वक्त पे कर्ज अदा करेंगे तो फिर कर्ज देने वाले भी ज्यादा से ज्यादा और बार बार कर्ज देंगे, तो दूसरों के माल से हम फायदा उठाने वाले बन जाएंगे। इस्लामी शरीयत की दी हुई इस रुख्सत से, इस्लामी शरीयत की दी हुई इस तालीम से फायदा उठाने वाले बन जाएंगे। आज कर्ज वक्त पे अदा ना करके हमने अपने लिए रास्ते रोके, हमने अपने माली मामलात में जो मदद हमें मिल सकती थी उस पर रुकावट हमने खुद पैदा की। इसलिए समाज के अच्छे लोग बने, सबसे अच्छे लोगों में अपने आप को शामिल करें, और सबसे अच्छे बनने का तरीका यह है कि लोगों का माल अच्छे तरीके से उनको वापस लौटाना सीखें। और अच्छे तरीके से लौटाने में क्या है, एक तो यह कि वक्त पर लौटाएं, दूसरी ये कि उनको बगैर झिल्लाए बगैर उनको दौड़ाए लौटाएं, तीसरे ये कि जो है एहसान मंदी के साथ लौटाएं। एहसान जताकर नहीं, आप एहसानमंद होकर लौटाएं कि आपके माल से मेरा काम बन गया। आप एहसानमंद होकर लौटाएं, वो पहले भीगी बिल्ली बनकर बाद में शेर बनने वाला मिजाज, ये शरीफों वाला मिजाज नहीं, मोमिनों वाला मिजाज नहीं, मुसलमानों वाला मिजाज नहीं। इस हकीकत को हम और आप समझें। और एक पहलू ये भी आपके सामने मैं जिक्र करना चाहता हूं कि अदायगी में, अच्छी अदायगी का एक तरीका यह भी है कि जितना लिया है उससे थोड़ा बढ़कर आप उसको दे दें। एक चीज आप याद रखें, कर्ज अगर देने वाला दे रहा है तो उसका हक उतना ही है जितना उसने दिया है, जितना उसने दिया है उतना ही उसका हक है, उससे बढ़कर हक नहीं। अगर वो शर्त रखता है या मुतालबा करता है या बगैर शर्त रखे बाद में कुछ आने की उम्मीद रखता है तो फिर ये सूद बन जाता है, लेकिन शर्त नहीं रखी। अब मैंने आपको कर्जा दिया तो मैं जो कर्ज दिया वही आपसे वापस लेना चाहता हूं, जितना दिया उतना ही लेना चाहता हूं, जैसा माल दिया वैसा ही माल लेना चाहता हूं, लेकिन अदायगी के वक्त आप अपने तौर पर खुद दे देते हैं, कुछ बेहतर दे देते हैं, तो बेहतर देना यह बेहतर तरीके से कर्ज अदा करने में है और यह जायज है, यह सूद नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी अमली जिंदगी का वाकिया, नबी अलैहिस्सलाम ने एक आदमी से अलग अलग वाकियात हैं। एक मरतबा नबी अलैहिस्सलाम ने किसी से अजवा खजूर ली, वापस लौटाने का वक्त आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो खजूर नहीं थी। अल्लाह के नबी ने बाद सहाबा के पास पूछा, उससे बेहतर खजूर थी। अल्लाह के नबी ने कहा कि दे दो, उससे बेहतर दे दो, इसलिए कि तुम में से अच्छे लोग वो हैं जो अदायगी के वक्त बेहतर तरीके से अदा करते हैं। एक दूसरे मौके पर नबी अलैहिस्सलाम ने एक जवान ऊंट एक आदमी से बद्दू से खरीद लिया, कर्जे में ले लिया कि जब मेरे पास ऊंट आएंगे तो ऐसा ही ऊंट तुमको वापस दे दूंगा। मुद्दत आ गई, अल्लाह के नबी के पास ऊंट नहीं आए। वह आदमी तलबगार बनकर आया और अपनी मुतालबे में जरा जबान सख्त इस्तेमाल करने लगा। साहबा नाराज हो रहे थे, नबी अलैहिस्सलाम ने साहबा को टोका। फिर अल्लाह के नबी ने साहबा से कहा कि कोई ऊंट हो तो देख कर लाओ। साहबा लाए तो उससे बेहतर ऊंट था। अल्लाह के नबी ने कहा दे दो, उससे बेहतर है तो दे दो, इसलिए कि अदायगी में बेहतर जो लोग होते हैं वो लोग तुम में अच्छे लोग हैं। इसका मतलब यह हुआ कि बगैर शर्त के, बगैर लालच के, बगैर मुतालबे के और बगैर किसी इसके कर्ज को कर्ज की शक्ल में लौटा रहे हैं, लेकिन आदमी अपनी तरफ से कुछ अच्छा कर देता है तो इस्लामी शरीयत की नजर में यह अदायगी में अच्छा करने वाले लोग हैं। हमारे समाज में कुछ लोग हैं जो बैन बैन का रास्ता निकालते हैं, दरमियान का रास्ता निकालते हैं, कहते हैं भाई देखो मैं कोई शर्त नहीं रखता, लेकिन देखो तुम जो मुनासिब समझो अदा करते वक्त जो मुनासिब समझो कुछ ऊपर डाल के दे दो। नहीं, ये सूद है। मुतालबा करना या लालच रखना कर्ज देने के बदले में कि वापस आएगा तो कुछ वापस आएगा, यह सूद है। यह डालकर दे दो वाला मामला सूदी है। आपको हक नहीं बनता कि आप मुतालबा करें या शर्त रखें या उम्मीद भी रखें, लेकिन अदायगी करने वाला अगर अपने तौर पर खुशी से आगे बढ़कर दे देता है तो फिर कोई हर्ज नहीं। और यह भी याद रखें, अदायगी करने वाला भी
इसे सूद की नीयत से ना दे, इसे ज्यादती की नीयत से ना दे, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम की इस तालीम पर अमल करने वाला बन कर दे कि मैं बेहतर तरीके से अदायगी करने वाला हूं। हाजिर गिरामी, मैं बात को ज्यादा और लंबी नहीं करना चाहता, जो पैगाम आपको देना चाहता हूं वो ये कि इस्लाम ये कहता है कि समाज के अच्छे लोग वो हैं जो कर्ज की अदायगी अच्छे तरीके से करते हैं। हम अपने आप को ऐसे अच्छे लोग बनाएं, और जब हम अपने समाज में ऐसे अच्छे लोगों को बढ़ाने में कामयाब हो जाएंगे, ऐसे अच्छे लोग ज्यादा हो जाएंगे, तो हमारी माली मुश्किलात घट जाएंगी, माली मामलात हमारे सुधर जाएंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि हमारे समाज में ऐसे अच्छे लोगों की कसरत फरमाएं, और अल्लाह ताला हम और आपको ऐसे अच्छे लोगों में शामिल फरमाएं। आमीन। व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।